कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। ये हमारा पालतू बिल्ला है जो मज़े से खाना खा रहा है। कि नहीं, ये अभी नहीं देखेगा क्योंकि ये खाने में मसरूफ़ है। और ये हमारा मिनी ज़ू है और मिनी ज़ू की सूरत हाल आज भी बहुत ख़तरनाक है। तो व्यूअर, पिछली वीडियो में आपने देखा था कि हमारे 3 तोते मर चुके हैं और आज सुबह मेरे 2 तोते और मर चुके हैं जिनका मुझे बहुत दुख हो रहा है। ये देखिए, वाइट बजरी और दूसरा तोता वो पड़ा, उसको मैं निकालता हूँ। तो व्यूअर, अब हमारे इस बड़े पिंजरे में सिर्फ एक ये तोती रह गई है। तो मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह करे ये तोती जो है सेहतमंद रहे और हमारा सारा पिंजरा खाली हो गया है। और व्यूअर, मेरे ये 2 तोते रेड आइज़ वाइट का जोड़ा माशाल्लाह सेहतमंद है। शायद ये अलग पिंजरे में है, इस वजह से ये वबा से बचा हुआ है। जहाँ मेरे इतने तोते मर गए और पिंजरा खाली हो गया, क्या पता अल्लाह ताला मेरे सफ़ेद तोतों में बरकत डाल दे और इनसे इतने तोते हो कि ये बड़ा पिंजरा फिर से भर जाए। तो चलें व्यूअर, मैं अपने इन दोनों तोतों को ऊपर दफना देता हूँ। मैं छत पर आ चुका हूँ और मेरे हाथ में बाजरा और गंदम के दाने हैं जो मैं अपने जंगली कबूतरों के लिए यहाँ पे डालूँगा, क्योंकि जंगली कबूतर जो है वो दाना दुनका और बाजरा खाते हैं। तो अब हम चल के अपने तोते दफन करते हैं। तो व्यूअर, अब हम अपने तोते दफनाने लगे हैं जो बेचारे आज सुबह मर चुके हैं। और ये 2 कब्रें, एक ये वाली एक ये वाली, ये हमारे पिछले तोते हैं जो मर चुके हैं, जिनकी वीडियो आपने पिछली वीडियो में देखी होगी। ठीक है, तो अब हम इन तोतों के लिए कब्र के लिए जगह तैयार करते हैं। तो मैंने तोतों को कब्र में लिटा दिया है। अब इनके ऊपर बड़े एहतराम से मिट्टी डालते हैं। तो हमने अपने तोते कब्र में दफना दिए हैं। अब इन पर कतबा भी लगा देते हैं। मुझे बहुत दुख और अफसोस हो रहा है, मेरे 5 तोते मर चुके हैं और अल्लाह का हुक्म यही था जितने दिन इन्होंने जीना था ये बेचारे मेरे तोते ज़िंदा रहे हैं, फिर उसके बाद दुनिया से चले गए हैं, ख़त्म हो गए हैं। व्यूअर, मुझे फूल तो मिले नहीं, मुझे अनारकली मिली है, तो वो मैं रख देता हूँ कब्रों पे। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।